असल मैं हकीम डॉक्टर खरब लतीफ़ में करता हूँ आप सब कैरियर से होंगे मैं खुश आमदीद करता हूँ जो मेरी ओपिनियन है जैसा कि हाजरी नाजरीन हमारे टॉपिक चल रहे हैं जिसमें हमने फलों के बारे में बात की आज का जो टॉपिक है वो है गंदम के मतलब हम बात करेंगे जो गंदुम है इसके बहुत ही ज्यादा फायदे हैं अगर हम इसका सही तरीके से इस्तेमाल करें आपने देखा होगा है है, जो तो वो क्या है कि वो बाजार से बने हुए जो मैदे के आटा है ना उसका इस्तेमाल करते हैं मैदा जो होता है जब ये हमारे मेदे में चला जाए या समोसे की मिसाल ले ले या नान की मिसाल ले ले जब वो हमारे मेदे में जाता है तो वो सही तरीके से जो उसको अंदर जाके हजम होना और उसके बाद जो है उसको जो उसका फजला है वो बाहर निकलना वो, वो ऐसा नहीं होता जैसे ही आप बेकरी आइटम या मैदे से बनी चीज खाते हैं तो क्या होता है आपको कब्ज होना शुरू हो जाती है और आजकल जो है हमारे माशरे में ये ज्यादा ही काम हो रहा है उसकी वजह क्या है कुछ गैस, गैस का ना आना और इसके अलावा कुछ सुस्ती हो जाती है जिसकी वजह से हम कहते हैं कि बाजार से जो है चीज आटा ले बाजार से बनी हुई जो रोटी है वो ले वो ले इस्तेमाल जिसकी वजह से जो मेदे के ना ज्यादा हैं अब हम बात करेंगे गंदुम के आटे की बात करेंगे देखिए गंदम का जो आटा है ये तो एक बहुत ही है गंदुम के बारे में बात करेंगे जिन लोगों को मैदे का मसला आता है कब्ज का मसला आता है स्टमिक की प्रॉब्लम है गैस बनती है तजावियत बनती है तो मैं उनको लिए एक छोटी सा एक बड़ा अच्छा नुस्खा लेके आया हूँ कि आप गंदम का आटा तो इस्तेमाल करते ही हैं। गंदम के आटे का आपने इस तरह करना है कि आपने उसके अंदर ही आप जो है एक चुटकी जीरा और एक चुटकी अजवाइन और एक चुटकी जो है सफेद जीरा वो मिक्स करें जिस तरह नमक में आप इस्तेमाल करते हैं जिस तरह आप नमक डालते हैं आटा गूनते वक्त बिल्कुल इसी तरह उसका इस्तेमाल करें उसके बाद जो है आप उसको जो रोटी को बना के उसके बाद पर जो है उसको पकाएं और इसका इस्तेमाल करें इससे क्या होगा आपका जो मेदे का तजाबियत गैस और बोझपन और इसके अलावा मेदे के जितने भी मसाइल हैं वो सारे ठीक हो जाएंगे और साथ में जो है आप दोपहर में सलाद का इस्तेमाल करें उम्मीद करता हूँ आपको मेरी ये वीडियो पसंद आई होगी इसको लाइक और शेयर लाजमी